अब आपका अलाइनमेंट भी देखेंगे कितना है। हल्का सा यहाँ अलाइनमेंट में आपको प्रॉब्लम है। हाँ ठीक है, ये और एक और, बस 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 हो गया। अब देखेंगे वापस से। परफेक्ट। साइड से करवट लीजिए, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए। ये जो आपको चक्कर आ रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा दिन में 10-10-20 बार चक्कर आते थे, वो सारे के सारे चक्कर जो है वो C1 को हमने एडजस्ट किया है, वो नहीं आएगा। धीरे छोड़िए, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, सांस छोड़ो, लीजिए, गहरा सांस फिर से, इधर देखिए। हाँ बस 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 बस, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। गहरा सांस लीजिए, फिर से गहरा सांस। हाँ बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। सीधे लेटेंगे है, वहाँ भी प्रॉब्लम है तो मैं उसको भी एडजस्ट करूँगा। आप गर्दन ऊपर उठाइए ऐसे, गहरा सांस लीजिए मैडम, फिर से छोड़ो, बस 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 बस, गहरा सांस लीजिए मैडम, छोड़ दीजिए। ठीक है, फिर से अब लेफ्ट साइड घुमाइए, गर्दन गर्दन घुमाइए। हाँ गहरा सांस, छोड़िए, कंधा लूज, बस रिलैक्स। अभी आपको कोई चक्कर आ रहे हैं? अभी आपने थर्ड सेटिंग हो गई हमारी, चक्कर तो नहीं है? सर में हैवीनेस, हेडेक, कोई गर्दन में दर्द, अभी सब आराम है? मैडम को बहुत सीवियर पेन था, हेडेक था, चक्कर भी आ रहे थे, उसकी वजह से चल भी नहीं पा रहे थे, कोऑर्डिनेशन भी खराब हो गया था। अभी वो बिल्कुल ठीक है। आज हमने थर्ड सेटिंग, थर्ड है फोर्थ है आज? थर्ड सेटिंग है, थर्ड सेटिंग हमने दी है, फोर्थ है। अभी उनको चक्कर भी नहीं आ रहे हैं, हेडेक भी नहीं है, और जो पेन गर्दन में था वो भी बिल्कुल चला गया है। अभी आपकी 2 सीटिंग और 1 सीटिंग और रह गई है। टोटल हमने 5 सीटिंग लिखी थी इनको, वर्टाइगो के लिए और उसके लिए नेक पेन के लिए। तो अभी आपकी 1 सीटिंग हो रहा है, गैप देंगे आपको, और गैप के बाद आपका लास्ट सीटिंग ये वाला करेंगे। ठीक है मैम, थैंक यू।